गाड़ी लग चुकी है कलकत्ता सुपर स्टेशन से। देख पा रहे हो कलकत्ता सुपर स्पेशल गाड़ी लग चुकी है। ये सीटा एक दो वाला कोच देख ही पा रहे हैं आप। गाड़ी कोविड की वजह से बंद था, आज इसको नया दिया है कलकत्ता टू चुंबू। गाड़ी आपका जाएगी बहुत स्टेशन है, 95 लगभग स्टेशन को क्रॉस करके गाड़ी जाएगी। 95 स्टेशन क्रॉस करके जाएगी। ये जो गाड़ी है ये 17 महीने से बंद था कोविड की वजह से, कोविड-19 की वजह से। ये गाड़ी अभी दिया है जम्मू से, ये जाएगी कलकत्ता स्टेशन। हाँ, इसका गाड़ी का नाम है कलकत्ता सुपर स्पेशल। ये गाड़ी जाती है जम्मू होकर के रास्ते आपके पटना होकर के सहारनपुर, आपके लखनऊ, आपके जाती है दीनदयाल उपाध्याय जो मुगल सरा होकर के, और बहुत सारा छोटी छोटी स्टॉपेज है, लेकिन उतना स्टॉपेज लगभग 95 स्टॉपेज है, तो उतना तो नहीं आपको मैं पूरा कवर कर सकता हूँ। जितना कर सकता हूँ आप फिलहाल इस वीडियो को देखिए और इस ट्रेन का जानकारी का लीजिए। इसमें आप सफ़र करना बहुत ही आसान हो जाएगा। और ये ट्रेन में लगभग 8 आपका स्लीपर का डब्बा है, 5 AC का डब्बा है और 3 जनरल का डब्बा है। ये ट्रेन जाती है कलकत्ता। हाँ, तो इतना ही, आप पूरा वीडियो को देखिए, अंत तक देखिए, ठीक है। ये ट्रेन ये आपका झारखंड गया स्टेशन भी होकर के जाती है गाड़ी। ट्रेन को कोविड की वजह से बंद हो गया था। ये आपका बर्धमान, तो बर्धमान होकर के गाड़ी जाती है कलकत्ता, आसनसोल, बर्धमान, बहुत सारे स्टोरीज है। आप देखिए वीडियो में सफ़र करने वाले हैं कलकत्ता एक्सप्रेस, जो कोविड की वजह से बंद हो गया था। अभी लॉकडाउन की वजह से बंद हो गया था, अभी वो खुल गई है गाड़ी। आप देख पा रहे हैं गाड़ी, ये देखिए मेरे सर के पीछे कलकत्ता एक्सप्रेस। है पूरा गाड़ी कलकत्ता एक्सप्रेस, है पूरा स्टेशन जम्मू तावी। मैं बना दिया हूँ दोस्तों। ये है सीट मेरा विंडो साइड वाला, बोगी बहुत अच्छा है, देख ही पा रहे हैं आप। कोविड की वजह से अच्छे सफाई किया और मैं भी, मेरा भी चेहरा एकदम बिगड़ गया दोस्तों। जर्नी करते करते के लिए बहुत मुसीबत से वीडियो बनाता हूँ। मुसीबत करके आप मेरे वीडियो को लाइक करना, चैनल में नया तो सब्सक्राइब कर देना और इस वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक देखना, ठीक है। थैंक यू वॉचिंग माय वीडियो।
बर्फ गिरने जा रहा है यार। ये ट्रैक्स क्यों बनाए हैं? Motorradbahn
बड़े के राजधानी नई दिल्ली से आने वाली वाराणसी के राजधानी को जाने वाली गाड़ी का नंबर 025 बद्दा स्टेशन 4:21 हो रहा है। ये है गया स्टॉपेज आने वाली है। गया जो मशहूर स्टेशन बोला जाता है। इधर बहुत सारे लोग आता है। ये झारखंड में पड़ता है गया। अच्छा स्टेशन তুমি নেট আপডেট করো এই যে ভাতি যারা কত খাবার নিয়ে আসছে
इधर तो और नहीं मिलेगा, इधर में मौका भी कम है। साढ़े 9 आया था सब्जी निकल गया। पाना का हाँ बर्धमान चले ले तो पानागर कौन कल पर है गाड़ी किंतु रहेगा है बेसी कौन थाम में ना अभी हम लोग उतर चुके हैं बर्धमान स्टेशन से। पूरा 44 आवर्स का हम लोग ने अभी पूरा जर्नी कर लिया है कलकत्ता एक्सप्रेस में। थैंक यू सो मच डिटेली आप लोगों को इधर आने के लिए। थैंक यू।